अब खटखट की आवाज भी बंद हो गई। तो मैं इस पंखे की परेशानी और प्रॉब्लम को दिखाना चाहते हैं आपको कि किस वजह से ये आवाज़ आती है खटखट खटखट की। तो ये बैरिंग जो यहाँ पर जो फिट होता है ना, ये बैरिंग ये चलते यहाँ पर झाड़ बना देता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये झाड़ बन जाने के बाद ना तो बैरिंग से आवाज़ आना शुरू हो जाता है खटखट खटखट खटखट। तो मैं इसको अभी ठीक करके दिखाऊंगा आपको ये कैसे ठीक होता है। इस पर थोड़ा सा फाइल की मदद से इस पर पंच मार देते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पर खुदरा टाइप का हो जाता है, जो कि बैरिंग ढीला नहीं रहता है और ज़बरदस्त इसको टाइट बैठ जाता है इसमें। तो जब तक बैरिंग इसमें टाइट नहीं बैठेगी ना, तो ये जब तक वैसे ही आवाज़ करता रहता है पंखे में। लोगों को लगता है ये बैरिंग खराब हो गई है, लेकिन ये बैरिंग खराब नहीं है, ये नया है पंखा, कुछ दिन का चला हुआ, लेकिन फिर भी बैरिंग बहुत ज़बरदस्त है इसका, बढ़िया। मैंने चेक किया, बैरिंग अच्छा कंडीशन में है। आवाज़ भी बंद हो गई। तो मैंने इसको अच्छी तरीके से टाइट कर दिया सारा स्क्रू को। तो अब इसको फटाफट सेट कर देता हूँ, फिर उसके बाद चला के दिखाऊंगा आपको इसकी बीमारी दूर हुई या नहीं। तो मैं इसको अब चेक करके दिखाता हूँ आपको। अब बढ़िया तरीके से चल रहा है, देख सकते हैं आप।